देखिए ये होंडा लीवो ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। इसको हम खोले हैं, देखिए इसका प्रॉब्लम क्या है। किक मारते थे ये आवाज़ भी करता था। इसका देखिए एक टाइमिंग ही आउट हो गया था। इसका एक टाइमिंग लूज रहने के कारण ये टाइमिंग इसका आउट हो गया था। लगता है इसका बल्ब भी टेढ़ा हो गया है। अब इसका आप खोलते हैं हेड ब्लॉक, उसके बाद दिखाते हैं कि इसका क्या प्रॉब्लम हो गया है। इसका टाइमिंग आउट हो गया था। तो देखिए इसका, देखिए टॉप कैसे बोले, देखिए इसका टॉप कैसे है। हम देखिए आपको बताते हैं कि टॉप कहाँ आता है। तो देखिए इसका टॉप है ये, देखिए टाइमिंग आउट होने का मेन रीज़न है इसका टाइमिंग चेन बहुत आवाज़ कर रहा होगा लेकिन ध्यान नहीं दिया। देखिए इसका पिस्टन तो ठीक है, पिस्टन तो ठीक है इसका, लेकिन इसका भल्बे हो गया टेढ़ा। देखिए या देखिए इसका ब्लॉक भी ठीक है लेकिन इसका बल्ब टेढ़ा कर दिया है, टाइमिंग आउट हो गया। इसका टाइमिंग चेन चेंज करेंगे। धुआं भी दे रहा था गाड़ी, देखिए धुआं भी दे रहा था गाड़ी, बल्ब भी टेढ़ा हो गया। और टाइमिंग चेंज करेंगे। इसमें हम बल्ब देखते हैं, खोल के दिखाते हैं आपको कि कितना टेढ़ा हुआ है। बल्ब खोल के दिखाते हैं आपको कि कितना टेढ़ा हुआ है। तो लोट लगा था। तो देखिए हम इसका बल्ब खोले हैं। देखिए इसका बल्ब भी टेढ़ा हो गया। देखिए खोल दिए हैं। इसका ये इसमें नया पिस्टन लगेगा और नया बल्ब। देखिए ये स्टैंडर्ड है। अभी गाड़ी कितना चले हम दिखाते हैं आपको। देखिए हम इसका अब हेड ग्राइंडिंग करेंगे। देखिए ये एक्स प्रो का हेड है। देखिए ये दुकान है, यहाँ हम काम करते हैं। देखिए ये एक्स प्रो का हेड है। अब इसका देखिए बल्ब दिखाते हैं आपको। ये देखिए इसका ये ओरिजिनल बल्ब है। देखिए ये किया है। देखिए हम आपको फाड़ के दिखाते हैं। देखिए इसका दोनों बल्ब है। अब इसको हम हेड को ग्राइंडिंग करेंगे। देखिए एक बल्ब देखिए 97 रुपये का है, एक बल्ब है 275 का। देखिए एक्स प्रो का है। तो इसको हम ग्राइंडिंग करेंगे। देखिए इस तरह से ग्राइंडिंग होता है। ये देखिए मसाला है। देखिए इस तरह से ग्राइंडिंग होता है। देखिए ये देखिए ग्राइंडिंग मसाला है। मसाला देखिए इसमें हम एक्स प्रो का ब्लॉक डालेंगे। देखिए ये ओरिजिनल है। इसमें देखिए पैकिंग ओरिजिनल रहता है। देखिए ये देखिए पैकिंग इसमें देता है ब्लॉक में। लीजिए देखिए हम आपको। देखिए इसका रिंग है। देखिए इसका पिस्टन एक्स प्रो का है। देखिए ये गजर पिन है। ये देखिए पिस्टन है। ये देखिए ये रिंग है। इसमें हम सब डालेंगे हीरो का ओरिजिनल। देखिए पहले इसमें हम रेड बॉन्ड डाल देंगे और उसके बाद हम पैकिंग डालेंगे। देखिए इसमें पैकिंग लगाने से पहले इसमें सॉल्यूशन डाल दीजिए जिससे रेड बॉन्ड बोलता है। देखिए ये जो है इससे मोबिल चढ़ाता है। इसको मैं साफ रख दीजिए। देखिए हम इसमें पैकिंग डाल देते हैं। देखिए डॉगिल, इसको बोलते हैं डॉगिल। ये देखिए इसका रिंग है।
देखिए इसका रिंग, देखिए हम आपको रिंग बैठाना सिखाएंगे किस तरह से इसको हम बैठाएं। देखिए पहले हम इसका मोबिल पंप पर रिंग डालेंगे। इसको बोलते देखिए हेड फैलिंग। ये देखिए टॉप बन डला रहा है इसमें रिंग। देखिए इस तरह से इसको बैठाएं। देखिए वो सबसे ऊपर है जो टॉप वन है, नीचे टॉप टू है, जो वो मोबिल रिंग है। देखिए एन है जो ऊपर रहेगा। देखिए देखिए अब इसमें पिस्टन को क्रैंक में फिट करेंगे। उम्र खाली ना एक पट्टी का लॉक लगा दिए हैं। देखिए बैठ गए लोग। देखिए हम इसका ब्लॉक डाल देते हैं पिस्टन में। देखिए बैठ गया। ये देखिए टॉप हो गया। अब इसका हम हेड रिपेयरिंग करते हैं, हेड बैठाते हैं, उसके बाद बताते हैं कि हेड में क्या क्या लगता है। देखिए हेड बैठाने से पहले देखिए इसमें एक बाक्सा रहेगा नीचे। देखिए ये वाला भर्ती लगेगा इसमें। ये देखिए ये वाला। देखो इस तरह से इसमें भाल्व लॉक डाल दिए, भाल्व डाल दिए। अब इसको हम बैठा देते हैं। देखिए इसे पूरा हम बैठा दिए। और इसमें हम रोकड़ बैठाएंगे। ये देखिए रोकड़ है। देखिए इसको बोलते हैं रोकड़, इसको रोड पे। देखिए इसका सब कर दिए हम, इसका आप टाइपिंग मिलावेंगे। देखिए देखिए इसका टॉप है ये देखिए ये चिन्हा हुआ। ये देखिए ये टॉप है। ये देखिए इसका ये टॉप है। देखिए इसका ये देखिए इसका देखिए टाइप फिट लूज है। टाइप फिट हम मिलाएंगे, उसके बाद मोबिल डालेंगे। हम इसका मैग्नेट कवर कर देते हैं। सारा हम वो ऊपर से इसमें मोबिल डाल देंगे हम। इसमें देखिए मोबिल डाल देते हैं। देखिए अब इसका पूरा सारा हो गया है। अब ऐसे हम टंकी लगाएंगे। अब हम आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे ये आवाज़ इसका कैसन है। मोबिल चढ़ा रहा है। देखिए आवाज़ इसका सेंसर कस का आपको आवाज़ सुनाते हैं कि कितना आवाज़ कर रहा है। देखिए इससे तो ठीक है आवाज़। देखिए अब इसका हम सारा काम कर दिए हैं। इससे ब्लॉक, टाइमिंग चैन, पिस्टन सब चेंज हुआ। देखिए इसका आवाज़ देखिए ना, ये ज़्यादा चला हुआ नहीं है। देखिए
ये 49,000 चला है, ये हो गया। इसमें खर्चा आया 5,000।